आज हम लोग एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं इस वाटरमेलन का सोडियम मेटल के साथ। देखते हैं क्या ये सोडियम मेटल इस वाटरमेलन को ब्लास्ट कर पाता है, क्योंकि ये पानी के साथ रिएक्ट करता है बहुत ही तेज़ी से और वाटरमेलन में भी पानी। तो चलिए एक्सपेरिमेंट करते हैं। वाटरमेलन का तो बैंड बज गया।